हाँ जी दोस्तों, अगर आप आईफोन में किसी को कॉल कर रहे हैं तो आपको आवाज़ नहीं आ रही है, इस प्रॉब्लम को सॉल्व करना है। तो दोस्तों बिना टाइम वेस्ट किए चलिए मोबाइल स्क्रीन पे। हाँ जी दोस्तों, अगर आप आईफोन यूज़र हैं, आईफोन यूज़ करते हैं, आईफोन पे आप किसी को कॉल कर रहे हैं तो आपको आवाज़ नहीं आ रही है, तो दोस्तों इस प्रॉब्लम को सॉल्व करना है। आप बिल्कुल सही वीडियो पे आए, वीडियो में लास्ट तक बने रहिएगा। वीडियो में बताऊंगा कैसे आप इस प्रॉब्लम को बहुत ही आसानी से सॉल्व कर सकते हैं। अगर आप आईफोन यूज़र हैं, आईफोन यूज़ करते हैं और आईफोन पे किसी को कॉल करते हैं तो आपको आवाज़ नहीं आती है, तो दोस्तों आप बिल्कुल सही वीडियो पे आए। वीडियो में बताऊंगा कि इस प्रॉब्लम का फुल सॉल्यूशन, जैसे कि आप किसी को कॉल करते होंगे अपने आईफोन पे, तो दोस्तों यहाँ पे आवाज़ आपको नहीं आ रही है, आवाज़ की प्रॉब्लम आ रही है, तो दोस्तों आपको करना क्या होगा, आपको सीधा अपने फ़ोन में सेटिंग्स ओपन कर लेना। अपने आईफोन में आप जैसे ही सेटिंग्स ओपन कीजिएगा, सेटिंग्स ओपन करने के बाद ऐसा इंटरफेस आपको दिखेगा। ठीक है, तो आईफोन में सेटिंग्स जैसे ही ओपन कीजिएगा तो दोस्तों ऐसा इंटरफेस दिखेगा। यहाँ पे करना क्या है, सारा कुछ वीडियो बताऊंगा, तो दोस्तों वीडियो को बिल्कुल भी स्किप नहीं कीजिएगा। यहाँ पे देखिएगा, स्वाइप करके नीचे आइएगा तो यहाँ पे देखिएगा बहुत सारा ऑप्शन आपको दिख जाएगा। तो दोस्तों यहाँ पे देखिएगा आपको एक ऑप्शन दिखेगा कॉल का, ठीक है, फोन का ऑप्शन दिखेगा। ठीक है, यहाँ पे ना दिखे तो दोस्तों आप सीधा यहाँ पे सर्च कर सकते हैं फोन। ठीक है, फोन का ऑप्शन दिखेगा, फोन पे क्लिक कर दीजिएगा। फोन पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे देखिएगा इनकमिंग कॉल बैनर है, यहाँ पे देखिएगा कॉल रिकॉर्डिंग ऑन है, रिस्पॉन्ड टेक्स्ट है, फिर उसके बाद दोस्तों लाइव वॉइस मेल है, ब्लॉक कॉन्टैक्ट है, एसएमएस रिपोर्टिंग है, यहाँ पे देखिएगा नोटिफिकेशंस है। इस पे क्लिक करके यहाँ पे अगर दोनों ऑफ होगा तो इसको दोनों को ऑन करके बैक आ जाइएगा। बैक आने के बाद दोस्तों अब क्या करना है, अब मैं बैक आ जाता हूं। अगर आपको कॉल करने पे आवाज़ नहीं आ रही है, आवाज़ सही नहीं आ रही है, तो दोस्तों आप स्वाइप करके थोड़ा सा नीचे आइएगा तो यहाँ पे साउंड एंड हैप्टिक है, इस पे क्लिक कर दीजिएगा। इस पे क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पे देखिएगा चेंज विथ बटन, इसको ऑन कर दीजिएगा। ऑन करने के बाद बैक आ जाइएगा। बैक आने के बाद दोस्तों यहाँ पे देखिएगा स्वाइप करके नीचे आना है। फिर उसके बाद दोस्तों यहाँ पे एक ऑप्शन आपको दिखेगा, एक्सेसिबिलिटी का ऑप्शन दिखेगा, इस पे क्लिक करके स्वाइप करके नीचे आइएगा तो दोस्तों यहाँ पे देखिएगा वॉइस कंट्रोल है, आई ट्रैकिंग है, हियरिंग कंट्रोल, फिर यहाँ पे हियरिंग डिवाइस, इस पे क्लिक करके यहाँ पे अगर ये दोनों ऑन होगा तो इसको ऑफ कर दीजिएगा। ऑफ करने के बाद बैक आ जाइएगा। बैक आने के बाद दोस्तों फिर भी अगर आपको आवाज़ सही से नहीं आती है तो ऑडियो एंड विजुअल पे क्लिक करके स्वाइप करके नीचे आइएगा तो यहाँ पे बहुत सारा ऑप्शन आपको दिखेगा। तो ऐड वॉइस आइसोलेशन, यहाँ पे आपकी जो वॉइस की क्लियरिटी है वो सही हो जाएगी, वो उसमें आइसोलेशन लग जाएगा। तो दोस्तों ऐड वॉइस आइसोलेशन से आपकी वॉइस की क्लियरिटी आ जाएगी, तो इसको ऑन कर लीजिएगा। इसको ऑन करने के बाद भी आपकी प्रॉब्लम सॉल्व नहीं होती है तो आपको लास्ट ऑप्शन ये है कि आपको यहाँ पे सर्च का ऑप्शन दिख रहा है, सर्च पे क्लिक करके यहाँ रीसेट का ऑप्शन दिखेगा, रीसेट सर्च कर लीजिएगा। रीसेट ऑल सेटिंग पे क्लिक कर दीजिएगा। फिर यहाँ पे रीसेट पे क्लिक करके ऑल सेटिंग को रीसेट कर देना। आपका सिर्फ अगर सेटिंग गड़बड़ाया होगा, सेटिंग में कुछ चेंजेस आया होगा तो सेटिंग आपका पहले जैसा हो जाएगा। आपका कोई भी फोटो वीडियो डॉक्यूमेंट कुछ भी डिलीट नहीं होगा, सिर्फ आपका सेटिंग जैसे आपने नया फोन लिया था उस टाइम जो सेटिंग था वैसे ही अभी फिर हो जाएगा अगर आप इसको रीसेट कर देते हैं। तो ऐसे आप सेटिंग को रीसेट करने के बाद आपकी प्रॉब्लम जो है कि सॉल्व हो जाएगी। तो वीडियो पसंद आई तो प्लीज वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा और अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो दोस्तों प्लीज सब्सक्राइब कर लीजिएगा। थैंक्स फॉर वॉचिंग।